अब बेटा जी ये दवाई दे देंगे आप? मैं निकाल देता हूँ। लीजिए, ये आपकी दवाइयाँ, ये आपका पर्चा। धन्यवाद। वो कितना पैसा हुआ? 2500 रुपये आपके। 2500 रुपए? पर हमारे पास तो सिर्फ 500 रुपए है। ऑनलाइन कर दीजिए। ऑनलाइन तो हम वो फोन यूज ही नहीं करते हैं, तो हमारे पास नहीं है। तो एक मैं चीज़ बताता हूँ आपको, बगल में ना एटीएम है, तो वहाँ से निकलवा लीजिए। हमारे पास ना सिर्फ ये 500 रुपया है, इसके अलावा कुछ नहीं है। देख लीजिए ना बेटा, अगर आप इस 500 रुपए में दवाई दे दे तो हमारा बेटा ना बहुत बीमार है। उस